नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिरुद्ध और आप देख रहे हो AniAXN GSM सॉफ्टवेयर। जो सेट का पीसीबी मेरे हाथ में देख रहे हो वीवो का Y28 है, जो कि रॉन्ग फ्रेमवर्क डालने से सेट डेड हो गया कहीं और पे। सेट को ऑलरेडी मैंने फ्लैश किया था लेकिन फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। अभी इसको ISP कनेक्ट करा हुआ है, बॉक्स से कनेक्ट कर रहा हूँ। देखता हूँ इसका EMC का स्टेटस क्या है। चैनल में नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसे मोबाइल रिलेटेड रिपेयरिंग का वीडियो मैं इधर चैनल पर डालता हूँ, जो कि आपका हेल्प आ सके। कोई सुझाव हो, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। देखिए हमारा EMC कनेक्ट हो चुका है, पार्टीशन स्कैन कर रहा है, पार्टीशन टेबल नॉट फाउंड दिखा रहा है, सॉफ्टवेयर वर्जन स्कैन कर रहा है, फ्रेमवर्क इन्फो नॉट फाउंड, मतलब इसका पार्टीशन भी ख़राब हो चुका है, इसके लिए फ्रेमवर्क भी नहीं दिखा रहा है। अभी हम इसको रिपेयर करेंगे और सेट को ऑन करेंगे, ठीक है। वीडियो पे बने रहिए, देखिए स्टेप बाय स्टेप कैसे इस फ़ोन को रिपेयर करते हैं हम। पहले फ़ोन का डाम का बैकअप रीड कर रहा हूँ मैं, जो कि बाद में ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि बूट 1, बूट 2, बूट 3 जो पार्टीशन जो फ़ोन का डाम सेक्शन है उसमें से बूट 2 और बूट 3 ले रहे हैं हम। बूट 1 को छोड़ दे रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी पार्टीशन डैमेज हो चुका है। अभी राइट बाय वेंडर में जाके फैक्ट्री फ्रेमवर्क को लोड दे दिया। एक यूनिवर्सल फॉर्मेट डाल के फ्लैश स्टार्ट करता हूँ।
देखिए सिस्टम में थोड़ा एरर दिखा रहा है। ऐसे एरर आते रहते हैं, इग्नोर करना पड़ता है। लेकिन फ्लैश अगर रुक जाएगा हमारा तो बाद में नेक्स्ट स्टेप में हम काम करेंगे। Too many error. Writing has been stopped. कोई एरर आ रहा है, इसके मतलब आपका EMC रिपेयर करना पड़ेगा। फ़ोन का जो बूट 1, बूट 2 और बूट 3 सेक्शन है उसको टोटली डिलीट करना पड़ेगा, फुल इरेज करना पड़ेगा। और जैसे कि हम लोग पहले डंप बैकअप ले लिया था, जो बूट 2 और बूट 3, जो रोम 2 और रोम 3 जो होता है, रोम 2 रोम 3 को फिर से राइट करना पड़ेगा, जो कि फ़ोन को बूट के लिए काबिल करता है फ़ोन को। और रोम 1 जो होता है वो रोम 1 हम लोग इसमें नहीं चलाएंगे, क्योंकि रोम 1 तो बैकअप नहीं आया था। रोम 1 में हम फैक्ट्री फ्रेमवर्क डाल देंगे। तो रोम 2 और रोम 3 सिलेक्ट कर चुका हूँ और साथ में बूट कॉन्फ़िगरेशन भी राइट कर रहा हूँ। ऐसे काम में थोड़ा टाइम लग जाता है, इसलिए तो वीडियो थोड़ा स्किप करा हुआ है और फास्ट फॉरवर्ड भी हो रहा है। वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको डिटेल्स में समझ आ जाएगा। फिर से एरर दिखा रहा है, देखिए। दिक्कत की कोई बात नहीं है, वो रीट्राई लिखा रहा आ रहा है, इस मतलब वो ट्राई एरर दिखा रहा है, उसके बाद भी राइट हो रहा है। अगर स्टॉप हो जाए तो दिक्कत की बात है, जैसे कि पहले दफ़ा हुआ था। देखिए रोम 1 मतलब फैक्ट्री फ्रेमवर्क राइट डाउन हो गया। अभी एक दफ़ा चेक कर लेते हैं EMC को। पार्टीशन नॉट फाउंड दिखा रहा है।
देखिए, लेकिन फ्रेमर वर्जन दिखा रहा है, फ्रेमर वर्जन आ चुका है। इसका मतलब प्रोग्रामिंग हमारा सक्सेसफुली हो गया। एक बार EMC मैनेजर में चेक कर लेते हैं EMC को, इधर पे पार्टीशन दिखाता है या नहीं। कई दफ़ा जो EMC प्लस होता है उसमें इंफॉर्मेशन पार्टीशन टेबल नहीं दिखाता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। देखिए, इधर पे थोड़ा पार्टीशन दिखा रहा है, फ़ोन का इन्फॉर्मेशन भी आ गया है। एक दफ़ा फ़ोन को ऑन करके चेक कर लेते हैं। देखिए, फ़ोन ऑन हो गया। अभी ये अगर हैंग उन लोगों पे खड़ा होता है तो फैक्ट्री फ्रेमर अलग से राइट करना पड़ेगा, ऐसे कि बहुत एम्प्टी के सेट में होता है। लेकिन फिर भी वेट करेंगे, वेट करके देखेंगे फ़ोन ऑन होता है या नहीं। ऑन हो गया फ़ोन। टच का पत्ता लगा दिया हमने। इसमें IMEI नंबर नहीं आएगा अभी। IMEI नंबर वो तो पहले इरेज हो चुका है और NV बैकअप भी नहीं ले चुका था क्योंकि रोम वन ख़राब हो चुका था, तो IMEI रिपेयर करना पड़ेगा अलग से। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कमेंट और शेयर कर दीजिएगा। चैनल में बने रहिए, ऐसे वीडियो चैनल में आते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। गॉड ब्लेस यू ऑल।